चलो शोखे ना हो। क्या बिल्ली की आवाज निकाल और की आवाज? निकाल यार। 1 2 3 4 यार हंसे हमाद बुल्टी अपनी असल फॉर्म में आने लगे हैं। come on yo बोल दे। come on ओ ओ यार सबर कर, मैंने हंसने लगा। ये हंस लो। पॉज कर ले पहले हंसने दे। नहीं ये तो हाफ आई है आवाज। यार तुम्हारे घर वाले बैठे हैं सारे। चलो खैर कुछ नहीं होता। ओ माय गॉश गाय आ गई गाय। अब क्या देख रहे हो? चल एक और दफा। चलो घोड़ा। घोड़ा आ ऐसे गया। चलता है। ये देखो मात की एक और फंकारी। बस थक गया घोड़ा। कोयल। कोयल ओए बात तो पक्का निकला। हाँ निकाल। एक और दफा डक। चल बिल्ली बिल्ली की निकाल जरा, बिल्ली की निकाली देख क्या होता है। ओ कुत्ता आ गया। बस स्टॉप कर दो ना। बहुत होगी।